तो मजाहब में तो यही होता है मजाहब में तो इसी तरह से लोगों को जकड़ा कर जाता है और बांध दिया जाता है कि आपको एक एक कदम को घूम के रखना है कि अगर आपने यहाँ से एक कदम बढ़ाया तो वो सीधा बढ़ाया उल्टा बढ़ा दिया और भाई सीधा कदम बढ़ाना था उल्टा बढ़ा दिया तो तुम गुमराह हो जाओगे तुम पे एक अजाब आ जाएगा अल्लाह का बंदा उल्टा कदम बढ़ाने में डरता है बोला यार सीधा कदम बढ़ाऊँ ऐसा कि मैं सीधा कदम से उल्टा कदम कर लिया तो मैं दो तक महीने चले जाऊँ इस इंतहा को पहुँच जाते हैं मजहब वाले उनको ये बताया जाता है कि आपको हाथ के नाखून काटने हैं तो अंगूठे का नाखून नहीं काटोगे पहले अंगूठे का नाखून काटते लें तो मखरू हो जाएगा उंगली से शुरू करना सीधे हाथ की और उंगली से शुरू करते हुए आखिर में आपको नाखून काटोगे तो फिर आपने अच्छा काम किया व आपने गलत काम किया यहाँ तक ले जाते हैं इन मामलों में इतना उलझा दिया जाता है कि जो कुरान की असल है जो दीन की असल है उसको तो बिल्कुल छोड़ दिया है दीन जिस बात का हुक्म दे रहा है आपको असलम कह रहा है असलम असलम कह रहा है कि सलामती तो आपकी ज़ात से लोगों की तरफ़ सलामती जानी चाहिए मैं उसके ऊपर तो ध्यान नहीं दे रहा हूँ मेरे नाखून कैसे काटने मुझे इसके ऊपर ध्यान है मेरे हाथ किस तरीके से जुल्म का बाइस बन रहे हैं मैं उसकी तरफ ध्यान नहीं दे रहा हूँ मैं ये नहीं देख रहा हूँ कि जिन हाथों के उंगलियों को नाखनों को काटने के लिए मैंने इतनी एहतियात की है कभी मैंने इस हाथ को किसी का सहारा बनने के लिए इस्तेमाल किया अगर ये हाथ कभी किसी का सहारा बनने के लिए इस्तेमाल किया जाता तो ये बायस खैर और बरकत होता इसको तो मैंने बालाय ताक़ उठाकर रख दिया है सारी कोशिश किया है कि मैं नाखून मुझे कैसे काटने हैं मुझे संजय कैसे करना है इसके ऊपर मजहब की सारी बुनियाद खड़ी हुई है मुझे वाशरूम में जाते हुए पहले सीधा पाँव रखना है या उल्टा पाँव रखना है बाहर निकलते हुए कौन सा पाँव इस्तेमाल करना है अगर मैंने उल्टा पाँव के बजाय सीधा पाँव निकाल दिया तो ऐसा ना हो कि बहुत बड़ा मसला खड़ा हो जाए खुदा का ही मुझसे नाराज हो जाए फिर मुझे उसको मनाने वाले खुदा को फिर खुदा को मनाने के लिए मुझे और दस काम एक्स्ट्रा करने पड़ेंगे और हुआ क्या था कि मैंने जो है वो पाँव सीधा नहीं रखा था उल्टा रख दिया था बाहर ये दाखिल सीधा कर दिया था या उल्टा कर दाखिल करना था